हेलो दोस्तों, आज मैं और मेरे भैया लोग दोनों का प्लानिंग था कि हम कहीं बाहर घूमने जाएं और बाहर जाके पानी पूरी और चाट खाएं। और हमारी प्लानिंग अनसक्सेसफुल हुआ बिकॉज़ कि मौसम ने अपना रूप दिखा चुका था और हमारे पास टाइम भी बहुत ही कम था। हमें बिकॉज़ कि कुछ सामान ख़रीदना था जो कि घर के लिए बहुत ही ज़रूरी था, आज फेस्टिवल्स था। तो इस कारण से आज हम लोग कुछ नहीं खा सके और ऐसे ही घर जाना पड़ गया। थैंक यू।